Good morning students. Today we will do unit 4 chapter name rain. Today we will do question answer. Question first, where does the rain fall? बारिश कहाँ हो रही थी? Answer, the rain falls everywhere. It falls on tree, fields, umbrella and ship. बारिश हर जगह हो रही थी, पेड़ों पर, अम्ब्रेला पर एंड शिप्स जहाज़ों पर. क्वेश्चन 2, व्हाट डू यू यूज़ व्हेन इट रेन्स? आप क्या करते हो जब बारिश आती है? तो आंसर, पीपल यूज़ अम्ब्रेला व्हेन इट रेन. लोग जब बारिश आती है तो अम्ब्रेला का यूज़ करते हैं. क्वेश्चन थर्ड, हाउ डू यू कीप योरसेल्फ ड्राई इन द रेन? जब बारिश आती है तो अपने आप को सूखा कैसे रख सकते हो? आंसर, आई यूज़ अम्ब्रेला टू कीप माई सेल्फ ड्राई इन द बारिश. जब बारिश होती है तो हम अपने आप को अम्ब्रेला का यूज़ करके सूखा रख सकते हैं. क्वेश्चन 4, वट डू यू डू ऑन अ रेनी डे? आप रेनी डे में क्या करते हैं? आंसर, आई इंजॉय प्लेइंग इन रेन. आई मेक अ पेपर बोट एंड स्नेल इट इनटू द वाटर. हम बारिश में खेल कर इंजॉय करते हैं और पेपर कागज़ों की बोट बनाकर इंजॉय करते हैं. क्वेश्चन 5, डू यू लाइक टू प्ले इन वाटर? आपको पानी में खेलना पसंद है? आंसर, यस आई लाइक टू प्ले इन द वाटर. हाँ, मुझे पानी में खेलना पसंद है. क्वेश्चन 6, से व्हाट थिंग्स लिव इन वाटर? बताइए पानी में कौन कौन सी चीज़ें रहती हैं? आंसर, फिश, फ्रॉग, डक्स एक्सेट्रा लिव इन अ वाटर. मछली, मेढक, डक्स रहती हैं पानी में. थैंक यू स्टूडेंट.